हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी हमारे चैनल पे। तो एक सबसे बड़ी खबर आ रही है जो कि आ रही है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर एएसआई के रिगार्डिंग बिहार पुलिस में। ठीक है, जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, मेन एग्ज़ाम जो एएसआई का, वो आपका हुआ था 23/8 और 24/8 को। ठीक है, जो अभी हुआ था अगस्त में, इसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे क्या इसकी इन्फॉर्मेशन आई है। तो सबसे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। तो शुरू करते हैं हम। जो आपके एग्ज़ाम हुए थे वो आपके 23 अगस्त और 24 अगस्त को 2 शिफ्टों में हुए थे। ठीक है, इसके अंदर 438 कैंडिडेट पास हुए थे स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट में। ठीक है, जो रोल नंबर्स आपके लिस्टेड हैं अभी मैं आपको दिखाऊंगा कौन से बंदे हैं और यहाँ पे आपको डिटेल में दिखाऊंगा अभी। ठीक है, जो रोल नंबर्स है वो आए हैं उसके बारे में हम बात करेंगे आगे। तो जो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आई वो आई है द सक्सेसफुल कैंडिडेट आर डायरेक्टली टू कम पर्सनली ऑन, जो आपकी 12, 13 और 14 तारीख सितंबर की दी गई है। आपको डायरेक्टली BPSSC ऑफिस में जाना है पटना, जो कि वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और साथ में आपको सभी जो डॉक्यूमेंट है आपकी वो आपको ओरिजिनल लेके जानी पड़ेगी। ठीक है, जैसे कि आपको जो आपको डॉक्यूमेंट चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट आता है आपका डेट ऑफ बर्थ, इसकी आपको फ़ोटोकॉपी भी चाहिए साथ में और आपको ओरिजिनल भी लेके जाना है। ठीक है, दूसरा आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसे आपने 10th 12th की है तो आपकी उसकी ओरिजिनल मार्कशीट लेके जानी पड़ेगी। टेक्निकल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, जो आपका सर्टिफिकेट है वो आपको लेके जाना पड़ेगा। कास्ट सर्टिफिकेट है, कोई भी आप कास्ट से बिलोंग करते हैं तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा। डोमिसाइल लेके जाना पड़ेगा। नॉन क्रीमी लेयर जो OBC के लिए है वो आपको लेके जाना पड़ेगा। वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर, अगर आपने ये अपने फॉर्म में दिखाया हुआ है वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर के रिगार्डिंग, तो वो भी लेके जाना पड़ेगा। डिसेबिलिटी, ठीक है, जो फिजिकली हैंडीकैप उनके लिए जो ये सर्टिफिकेट बनता है अलग से, वो आपको लेके जाना पड़ेगा। और एम्प्लॉयमेंट का जो बिहार गवर्नमेंट सर्टिफिकेट है वो आपको साथ में लेके जाना पड़ेगा वेरिफिकेशन के लिए। और साथ में आपका एडमिट कार्ड एक डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया होगा अभी साइट पे, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, वो भी आपको साथ में ले जाना है। और अपना एक वोटर ID कार्ड या फिर आप अपना आधार कार्ड जो भी होता है, फ़ोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड होता है, वो आप लेके जाएंगे साथ में। ठीक है, अब हम बात करते हैं जो रोल नंबर्स है पास आउट हुए हैं जो, ठीक है, 468 कैंडिडेट हैं जो स्टेनोग्राफी और जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था ASI का, उसके अंदर जो पास हुए हैं ये बच्चे हैं। वो आप यहाँ पे अपना जो रोल नंबर है वो देख सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर जो रोल नंबर है आप देख सकते हैं अपना, अगर रोल नंबर मिलता है तो यहाँ पे देख के आप जल्दी से अपने डॉक्यूमेंट जो हैं वो आप वेरीफाई करा लीजिए। 12, 13 जो 14 तारीख आपको दी गई है BPPSC के जो ऑफिस है पटना में, वहाँ पे जाकर आप डायरेक्ट अपना जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो करा सकते हैं। इस वीडियो के रिगार्डिंग या फिर कोई भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग, अगर कोई आपके क्वेश्चंस हैं उसके रिगार्डिंग आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और अगर कोई और प्रॉब्लम होती है तो हमारे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं फेसबुक पे, वहाँ पे हम आपको पेज के जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। हमारे पेज को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड कीप सपोर्ट एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स।